क्या कभी आपकी ज़िंदगी में ऐसा तूफान आया है जब सामने खड़ी मुश्किल देखकर आपको खुद पर ही भरोसा टूटता महसूस हुआ हो? रामायण में भी ऐसा एक क्षण आया था जब पूरी वानर सेना समुद्र के किनारे खड़ी कांप रही थी। सामने था अंतहीन समुद्र, उस पार माता सीता और इस पार प्रभु श्री राम की उम्मीदें। हर वानर एक दूसरे का चेहरा देख रहा था, कोई आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। इतनी दूर कौन जाएगा? लेकिन उसी भीड़ में एक ऐसा भी खड़ा था जो अपनी शक्ति भूल चुका था, पवन पुत्र हनुमान, जिनके भीतर पर्वतों को हिला देने की ताकत थी। लेकिन समय और परिस्थितियों ने उनका आत्मविश्वास छीन लिया था। और सच कहे, हम भी तो कई बार ऐसे ही हो जाते हैं। दुनिया की बातें, असफलता, दुख हमें हमारी असली शक्ति भुला देते हैं। तभी धीरे धीरे वृद्ध जामवंत आगे बढ़े। उनकी आंखों में करुणा थी और आवाज़ में अटूट विश्वास। हे पवन पुत्र हनुमान, क्या सचमुच समय की धूल ने आपको आपकी शक्ति भुला दी है? आप कोई साधारण वानर नहीं है। आपके रोम रोम में स्वयं प्रभु श्री राम का तेज प्रवाहित होता है। जब आप गर्जना करते हैं तो भय भी कांप उठता है। जब आप कदम बढ़ाते हैं तो असंभव रास्ते भी झुक जाते हैं। हे रामदूत, आपके भीतर वो शक्ति है जिसके सामने समुद्र क्या, पूरा संसार भी छोटा पड़ जाए। ये शब्द हनुमान जी के सीधा हृदय में उतर गए और फिर कुछ ऐसा हुआ जिसने पूरी सृष्टि को हिला दिया। हनुमान जी की आंखों में दिव्य तेज चमकने लगा। उनका शरीर पर्वत के समान विशाल होने लगा। धरती कांप उठी। वानर सेना आश्चर्य में जय श्री राम पुकारने लगी। हनुमान जी ने महागर्जना के साथ जय श्री राम, उस गर्जना से मानो समुद्र की लहरें भी शांत हो गई। आकाश गूंज उठा। देवता विस्मय से देखने लगे। हे प्रभु श्री राम, यदि आपकी कृपा मेरे साथ है तो ये समुद्र क्या, मृत्यु भी मेरा मार्ग नहीं रोक सकती। और अगले ही क्षण हनुमान जी ने प्रभु का स्मरण किया। उनकी आंखों से भक्ति के आंसू बहे। फिर एक ऐसी दिव्य छलांग लगी कि पर्वत हिल गए, समुद्र गरज उठा और पूरा आकाश जय श्री राम से भर गया। भक्ति में जब विश्वास जाग उठता है तो असंभव भी झुक जाता है। जिसके हृदय में बसते हैं श्री राम, उसके लिए कोई समुद्र बड़ा नहीं होता। याद रखिए, जहाँ भरोसा हो श्री राम पर वहाँ अंधेरा टिक ना पाए। जहाँ भरोसा हो श्री राम पर वहाँ अंधेरा टिक ना पाए। हनुमान जी का नाम लेते ही सब संकट खुद मिट जाए। जय श्री राम।